राइड स्टार्ट करते हैं आज की। वैसे आज कोई राइड नहीं है, मैं बस यूँ ही जा रहा था तो सोचा मैंने कि कैमरा ऑन कर लेता हूँ, शायद यदि कुछ अच्छा कंटेंट होगा तो मैं आप लोगों को दिखा दूँगा। वैसे अभी मैं जा रहा हूँ कहाँ, वैसे तो मुझे खुद नहीं पता है मैं कहाँ जा रहा हूँ, बट इतना पता है कि पहले मैं जा रहा हूँ प्रियांश के पास। प्रियांश रहता है शास्त्री ब्रिज के पास, ठीक है, प्रेम नगर में। और उसके बाद मुझे जाना है ज्ञानगंगा कॉलेज तरफ। मेरे सुमित भाई हैं, उन्होंने मुझे बुलाया हुआ है फ़ोटोशूट के हिसाब से, तो बस वो भी वो चाहते हैं कुछ फ़ोटोशूट करना निंजा के साथ, तो मैंने कहा चलो ठीक है कर लेंगे, कोई इशू नहीं है। तो बस ऐसे ही फ़ोटोशूट के हमारे प्लान बनते जा रहे हैं दिन ब दिन। कल हमारे वेदांत भाई आए थे, उन्होंने कुछ निंजा के क्लिप्स किए, और उस टाइम पे मैं कुछ अपने गियर्स नहीं थे मेरे साथ, तो मैंने मेरा फ़ोटो खिंचाने का मन नहीं किया, मेरा बिल्कुल भी फ़ोटो खिंचाने का मन नहीं किया क्योंकि मेरे गियर्स मेरे साथ नहीं थे। आज मैं अपने पूरे गियर्स लेके जा रहा हूँ, जैकेट, हेलमेट, ग्लव्स, सब कुछ। तो और शूज़ भी मैं पहना हूँ। अभी मेरे पास राइडिंग बूट तो नहीं है, पर नॉर्मल शूज़ हैं, तो मैं उनसे ही काम चला रहा हूँ। तो आज मैं कोशिश करूँगा कि कुछ ऐसे क्लिक करूँ जिसमें मैं जैकेट भी पहना रहा हूँ, हेलमेट भी लगाया रहा हूँ, और ग्लव्स भी पहनूँ, और गोप्रो भी मेरा साथ में लगा रहे। तो बस इसी की तैयारी चल रही है आज, और उसका फ़ोटोशूट किया जाएगा, और उसके बाद इनको इंस्टाग्राम पर अपलोड किया जाएगा। इंस्टाग्राम पर भी आपने अभी तक फॉलो नहीं किया है तो आप लोग फॉलो कर सकते हैं, MP20 राइडर। जैसा कि हमारा ये चैनल नेम है, उसी के नाम से मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है, MP20 राइडर। हो मुझे नहीं लगता इसमें मेरी वॉइस आ रही होगी, तो सॉरी, कोई ना। नहीं फुल है यार, इनको बनाना।